एक गांव में 3 छोटे बकरी के बच्चे रहते थे। उन्होंने मिलकर एक छोटी सी खेती बनाई। उसमें पालक, टमाटर और मूली उगाई। हर रोज सुबह वो पानी देते, मिट्टी खोदते और गाते हुए काम करते। एक दिन एक बड़ा सा बैल गांव में आया। वो भटक रहा था, भूखा था। उसने सब्जियों की खुशबू ली और सीधा खेत में घुस गया। पालक कुचल गई, टमाटर फट गए। बकरी के बच्चे चिल्ला उठे, अरे बैल भैया रुक जाओ। बैल ने देखा कि छोटे छोटे बच्चे रो रहे हैं। उसे बुरा लगा। अगले दिन वो एक हल खींच कर लाया और बोला, चलो अब मिलकर खेती करते हैं। तब से बैल भी उनका दोस्त बन गया।